अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं तनवीर भाई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज का साइफ़र कोड रिवर्स को टाइप करने की तरफ चलते हैं, तो गौर से देखिएगा। सबसे पहले हम लोगों के लिए है एस। तो एस को टाइप करने के लिए हम लोग 3 डॉट का इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद ए है एक डॉट और एक लॉन्ग प्रेस, फिर टी है सिर्फ एक लॉन्ग प्रेस, फिर ओ है 3 टाइम लॉन्ग प्रेस। ओ के लिए प्रेस लॉन्ग, फिर थोड़ा प्रेस करके लॉन्ग, फिर इस तरह। फिर एस है उसके लिए 3 टाइम डॉट, फिर एच है उसके लिए 4 टाइम डॉट, और फिर आई है उसके लिए 2 टाइम डॉट सिंगल प्रेस यानी। तो ये बनता है सैटोशी। तो वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।